ऐसे गैर मुल्की शहरी जिनके पास तुर्की में रहने की कानूनी बुनियादें नहीं हैं और जिन्हें इस वजह से मुल्क पदरी का हुक्म जारी किया गया था इन्हें भी इंतजामी हिरासत का हुक्म जारी किया जा सकता है इस वीडियो में हम वजाहत करेंगे कि यह किन हालात में हो सकता है ये वीडियो सिर्फ मालूमती मकासद के लिए है और ये कोई कानूनी मशवरा नहीं बन सकता हम आपको मशवरा देते हैं कि आप किसी वकील या गैर मुनाफा बख्श तंजीम से कानूनी मुशावरत हासिल करें जो आपकी इंफरादी केस के हवाले से कानूनी मदद फराम करे अगर आपको इंतजामी हिरासत का हुक्म जारी किया जाता है तो आपको एक मरकज में रखा जाएगा जिसे रिमूवल सेंटर कहा जाता है रिमूवल सेंटर्स जेलें नहीं हैं बल्कि हिरासती मराकज हैं जहां गैर मुल्की शहरियों को तुर्की से निकाले जाने से पहले रखा जा सकता है डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट सारे रिमूवल सेंटर्स का इंतजाम खुद कंट्रोल करता है तुर्की हुकाम इन तरीकेकार के लिए जिम्मेदार हैं जो गैर मुल्कियों पर लागू होते हैं आपको मुख्तलिफ वजूहत की बिना पर निकाले जाने वाले मराकस में रखा जा सकता है अगर आपको मुल्क बदरी का फैसला जारी किया गया है और शुभ है कि आप मुल्क बदरी के अमल के दौरान गायब हो सकते हैं तो आपके निकाले जाने को हतमी शकल देने के लिए आपको इंतजामी हिरासत का हुक्म भी जारी किया जा सकता है बसूरत दीगर आपको रिमूवल सेंटर्स में रखा जा सकता है क्योंकि आपने तुर्की में दाखिले या बाहर निकलने के कवानीन की खिलाफ की है गलत या जाली दस्तावेजात का इस्तेमाल बाजाबा तौर पर तुर्की छोड़ने के लिए कहा गया था लेकिन किसी माकूल उजर के बगैर मुकर्रा वक्त के अंदर नहीं छोड़ा गया अगर हुकाम ने यह तय किया है कि आप अवमी सिक्योरिटी अमन आमा या सेहत आमा के लिए खतरा है आमतौर पर इंतजामी हिरासत को तुर्की से किसी गैर मुल्की शहरी के मुल्क बदरी के दौरान इस्तेमाल किया जाता है ताहम बाज़ गैर मामूली हालात में बैन अवी तहफ़ के दरखास्त दहंद को भी इंतजामी हिरासत का हुक्म जारी किया जा सकता है ये जानना जरूरी है कि जो बच्चे अपने वालदे या दीगर देखभाल करने वालों से अलग हो चुके हैं इन्हें रिमूवल सेंटर्स में नहीं रखा जा सकता गैर साथी और अलग किए गए बच्चों को रियासती तहफ़ में रखा जाना चाहिए और बच्चों के लिए मौजूद खसूस सहूलियात में रखा जाना चाहिए इंतजामी हिरासत के बारे में मजीद जानने के लिए बशमूल आपके अपील करने का हक इस मौजू पर हमारी दीगर वीडियो देखे ये वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के इश्तराक से तैयार की गई है